तुम लेट सो रहे हो, लेट जग रहे हो, कुछ किया नहीं दिन भर फिर भी थक रहे हो, ऐसे होंगे सपने पूरे? अपनी जिंदगी के साथ तुम ये कर क्या रहे हो? एक सीजन एक दिन में खत्म करना है, टाइम वेस्ट हो गया फिर रिग्रेट भी करना है। जहां हो वहीं रहना है क्या हमेशा तुम्हें? फिर करते रहो स्क्रॉल पूरे दिन। अगर यही करना है, मीडियोकर लाइफ ही जीनी है तो शिकायत क्यों करते हो? ख्वाहिशें कम रखो फिर अपनी, घर मेहनत से डरते हो। ना कुछ सीख रहे हो नया तुम, ना कोशिश कर रहे हो नया करने की, बस जितना आता है उसे पकड़ के बैठ गए हो। आदत हो गई है कि काम चलाओ जिंदगी जीने की। हमेशा से बेस्ट बनना था तो थकना अफोर्ड नहीं कर सकते, आराम कर लो थोड़ी देर पर रुकना अफोर्ड नहीं कर सकते। कितना टालोगे चीजों को, करना तो पड़ेगा ना। बहुत मजा आ रहा है सोने में पर फिर भी जगना तो पड़ेगा ना। तो क्या